बैतरणी नदी में चलित वर्ष द्वितीय थर पर बन्या आसी तेबे गतकाली नदीर जलस्तर आखुआपदा विपद संकेत 18.33 मीटर अतिक्रम करथिला। यारी मध्य उपर मुंडे अधिक वर्षा जारी रहितबा बेले राति सुधा 18.43 मीटर रे नदीर जल प्रवाहित होउथबा सूचना मिली, जहाँफल मध्यम धरणर बन्या आशंका थिबा एवं बन्या जल सर्वाधिक 18.90 मीटर होई पारे बोली आखुआपदा जल संपद कार्यालय नियंत्रण कक्ष पक्षरु स्पष्ट सूचना दिया जायछि।